अस्सलाम वालेकुम। बना रहे हैं ब्लैक टी, तो थोड़ा मसालों वाली चाय बना रहे हैं काढ़ा टाइप की। तो मुझे कफ कोल्ड की प्रॉब्लम हो रही थी तो मैं बना रही थी, मैंने सोचा शूट कर देती हूँ। सबसे पहले पानी को मैंने रख दिया 3 कप पानी। अब उसमें हम थोड़े से टुकड़े अदरक के कूट के ऐड करेंगे। 4 छोटी इलायची मैंने ली है, हरी इलायची और 8 दाने काली मिर्च। तो 3 कप में बस मैं इतना ही डालती हूँ। अच्छा, मैं बहुत ज़्यादा मसाले नहीं ऐड करती, उससे क्या ना टेस्ट अच्छा नहीं आता, तो चाय पिलाती ही नहीं है। इसे ऐड कर देते हैं। इसमें चीनी ऐड करते हैं। चाय की पत्ती बहुत थोड़ी सी ऐड करेंगे सिर्फ कलर के लिए। और हम इसमें ऐड करेंगे काला नमक, थोड़ा ज़्यादा टेस्ट अच्छा आता है, और तुलसी के पत्ते। अब इसे अच्छे से बॉईल करेंगे, 3 से 4 मिनट के लिए पकाएंगे और इसे छान के हम, ये बहुत ही टेस्टी लगी थी, मतलब पीने में भी। और इसको पीते टाइम ना इतना सुकून मिल रहा था ना, थोड़ा आराम मिल रहा था। सर दर्द है, सर्दी है, खांसी है, तो इस तरीके से आप ज़रूर बना कर ट्राई करें। और इस तरीके की वीडियो के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।